हमें ऐसे व्यक्तियों से उचित दूरी बना ही लेनी चाहिए जो आप में बार बार गलतियां या कमियां निकाल रहे हैं, और वैसी ही सेम गलती अगर वो खुद करते हैं तो उसको मानते नहीं हैं। तो इसका मतलब यहाँ है कि वो सिर्फ आप पे हावी होना चाहते हैं, और हावी होने का मतलब है कि आपका जो व्यवहार है, आपकी जो भावनात्मक उससे अटैचमेंट है, वो उनकी परवाह नहीं कर रहा। मतलब सीधा है कि वो सिर्फ आपको यूज़ कर रहा है, और आपको तब तक यूज़ करेगा जब तक आप उसका विरोध नहीं करेंगे।